Hello everyone. Today we are going to study good the snake and the mirror written by the person Vaikam Muhammad Bashir. Okay. So hmm. So has a snake ever coiled itself round any part of your body? A full-blooded cobra? क्या कभी भी आपके ऊपर स्नेक पूरा नाचा है, चला है? ऑब्वियसली नो। पूरे बॉडी पे, वो भी एक कोबरा वाला, नहीं चला होगा। ठीक है, तो फिर all of us feel all of us feel silent. The question came from the home path. The topic came up when we were discussing snakes. We listened attentively as the doctor continued with his tale. Okay. जब हमने स्नेकों के बारे में बातें करना चालू किया तभी डॉक्टर ने सुन लिया था, बहुत ही अटेंटिवली पूरा सुन लिया था और कंटिन्यू कर दिया था। तो it was a hot summer night, about 10 o'clock. वो hot summer night था, 10 o'clock हो गई थी। I had my meal at the restaurant and returned to my room. मील एक वैसा मतलब डिस्टेंस को नापने वाला चीज होता है, उसका यूनिट नहीं, जिसकी मदद से नापते हैं ना, वो है मील। ओके, तो मतलब 10 o'clock को रात को हॉट समर हो जाती है और फिर उसने बोला कि मेरे यहाँ मील है रेस्टोरेंट में, वो एंड उसे रिटर्न भी होना है रूम। I heard a noise from the above as I opened the door. जब मैंने गेट खोला तब मुझे आवाज आई ऊपर से। The sound was a familiar one. साउंड दूसरे साउंड के साथ मैच करता था। One could say that the rats and I shared the room. मतलब कि वो अपना रूम शेयर कर लिए थे रैट के साथ, उनका कहना ये है। ठीक है, फिर I took out my box of matches and lighted the kerosene lamp on the table. ठीक है, जब वो एक बॉक्स लिए, वो अपना एक बॉक्स लिए, उसमें से अपना माचिस में से स्टिक निकाले, उसकी मदद से वो जलाए, फिर उसके बाद केरोसिन लैंप में उसे डाल करके उसको जलाया, फिर उसके बाद उसे टेबल पे रख दिया। फिर आपका पैराग्राफ 2 पे आ रहे हैं। The house was not electrified. हमारे घर में क्या होता है? लाइट होती है, फैन होता है, कूलर होती है, एसी होती है। लेकिन उसके घर में ये सब कुछ नहीं था। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी नहीं थी। It was a small rented room. वो एकदम ही बहुत छोटा सा रेंटेड रूम था। रेंटेड रूम उसे कहते हैं जहाँ पे आप अपना एक घर नहीं बनाए हो। आप एक आदमी के पास गए, उसका अपना घर है, उस ओनर से बोले आप मुझे ये रूम दे दीजिए, मैं
आपको हर मंथ पैसे दिया करूंगा, वो आपसे हर मंथ पैसे लेते हैं, उसी को कहते हैं रेंटेड रूम. ओके. I had just set up medical practice and my earning were meager. मैंने अभी अपनी मेडिकल प्रैक्टिस की है और मैंने अपनी अर्निंग चालू कर ली है. मेगरे मीन्स स्मॉल इन क्वांटिटी, बहुत ही कम पैसे मिलते हैं. I had about 60 rupees in my suitcase. मेरे suitcase में 60 rupees है. Along with some shirts and dhotis, I also possessed one solitary black coat which I was then wear. जब वो अपने हॉस्पिटल में जाते हैं ना, तो मतलब वो वाइट रंग की एक शर्ट पहनते हैं, नीचे में धोती पहनते हैं, ऊपर में एक सॉलिटरी ब्लैक कोट पहनते हैं, जो कि उनके साथ रहती है हर हमेशा, और वो हमेशा पहनते हैं. ओके. सॉरी फॉर दैट. I took off my black coat, white shirt, and not so white vest, and hung them up. I opened the two windows in the room. It was an outer room with one wall facing in the up open yard. It had a tiled roof with long supporting gables that rested on the beam over the wall. मतलब कि वो अपना ब्लैक कोट अपने साथ रखते हैं, वाइट शर्ट भी अपने साथ रखते हैं, और उसे वो लेकर के हंग करते थे, मतलब ऊपर टांग देते हैं. गैवल को मतलब कि अपर पार्ट ऑफ अ वॉल बिलो स्लोपिंग रूफ. उन्होंने दो विंडो खोले अपने रूम के. फिर बाहर वाला जो रूम था उसमें एक वॉल फेस करता था ओपन यार्ड से. फिर उनके पास एक टाइल्ड रूफ थी उनके घर में, जो कि बहुत ही बड़ा जो कि सपोर्ट करता था गैबल्स को. वो रेस्ट हो जाते थे बीम पे, बीम के वॉल पर. देयर वाज नो सीलिंग. वहां पे कोई सीलिंग नहीं थी. ठीक है. सीलिंग वहां कहते हैं जहाँ पे वो अपने आप वो मतलब वो पेंट उखड़ के गिरता है ना अपने आप से, तो उसे कहते हैं सीलिंग. या फिर आप देखते होगे कि पानी ऐसे पास हो रहा है, उसे कहते हैं सीलिंग. ठीक है. देयर वाज रेगुलर ट्रैफिक ऑफ रैट्स टू एंड फ्रॉम द बीम. वहां पे ट्रैफिक बची रहती थी रैट्स की. ठीक है. उनके बीम से. फिर I made my bed and pulled it close to the wall. I lay down but I could not sleep. Okay. मैंने एक बेड बनाई है जो कि नीचे की तरफ पुल हो जाती है और वो क्लोज कर देता है वॉल को. फिर वो नीचे डाउन स्लिप नहीं हो पाते हैं. समझ आ रहा है मतलब. फिर I got up and went out to the veranda for a little air, but the wind god seemed to have taken time off. मतलब वो आकर के वेरांडा में थोड़ा सा हवा लिए, लेकिन हवा मतलब गॉड जो थे एब्सेंट थे, मतलब उस समय में उन्हें हवा नहीं मिल रही थी. I went back into the room and sat down on the chair. मैं आया फिर से रूम में, आगे के नीचे आके बैठ गया चेयर पे.
was beneath the table and took out a book, the Materia Medica. वो फिर बॉक्स को खोले टेबल के पास, फिर अपना एक बुक निकाले मैट्रिया मेडिका वाला. I opened it at the table on which stood the lamp and a large mirror. A small comb lay beside the table. Mirror beside मतलब कि उसी के पास, उसी के सामने. मैंने फिर खोला टेबल को जिसमें कि लैंप रहती है, और मैंने बहुत बड़े से मिरर के पास बहुत छोटा सा कॉम्ब को रखा था मिरर के ही पास. One feels tempted to look into a mirror when it is near one. कुछ एक आदमी ये सोचता है कि मिरर के पास कॉम्ब नियरली रखें, ठीक है, तो ऐसा कोई फील करता है. I took a look. उसने फिर देखा भी. In those days I was a great admirer of beauty and I believed in making myself look handsome. मतलब उस दिनों के समय मैं बहुत ही अच्छा सा अपने आप को समझता था. मुझे लगता था मैं बहुत ही ब्यूटीफुल इंसान हूँ. मैं बिलीव करता था कि मैं अपने आप को हैंडसम बनाऊंगा. ओके, तो ऐसा सोचना था डॉक्टर का. ओके, आई वॉज अनमैरिड एंड आई वॉज अ डॉक्टर. जैसे कि मैंने आपको कहा कि वो एक डॉक्टर थे और वो अनमैरिड पर्सन थे. I felt I had to make my presence felt. I picked up the comb and ran it through my hair and adjusted the parting so that it looked straight and neat. मतलब मैंने फिर लिया कॉम, मैं भाग करके अपना बाल झाड़ा, एडजस्ट किया बाल को, एकदम ही स्ट्रेट किया, बहुत ही अच्छी तरह से किया. Again I heard that sound from above. फिर से उसने वही साउंड फिर से सुनी. I took a close look at my face in the mirror. मैं फिर से अपना चेहरा को देखा मिरर के पास. I made an important decision. फिर मैंने एक important decision ली. वो क्या है decision? देखते हैं. I would shave daily and grow a thin mustache to look more handsome. मतलब मैं हर दिन शेव करूंगा, थोड़ा सा मुस्टैच रखूंगा. मुस्टैच एक दाढ़ी होती है. क्यों? तो अपने आप को ज्यादा हैंडसम बताने के लिए. वो ये भी कहते थे कि मैं तो बैचलर हूँ और एक डॉक्टर भी हूँ, तो हैंडसम तो दिखना पड़ेगा. ऐसा उस डॉक्टर का सोचना था. I looked into the mirror and smiled. मैं देखा मिरर पे फिर स्माइल किया. It was an attractive smile. वो स्माइल बहुत ही अच्छा, दूसरे इंसान को अट्रैक्ट करने वाला स्माइल था. ठीक है. I made another earth-shaking decision. उसने फिर से एक ऐसा डिसीजन लिया जिससे कि उसका अर्थ शेक हो जाए. I would always keep that attractive smile on my face. मैं हमेशा अपने चेहरे पे एक वैसा स्माइल रखूंगी कि दूसरे लोग मुझसे अट्रैक्ट हो. फिर टू लुक मोर हैंडसम. अब और हैंडसम बनाने के लिए ऐसा किया इसने. I was after all bachelor and doctor too on top of it. कि मैं बैचलर हूँ
और डॉक्टर भी हूँ, तो करना पड़ेगा ये। तो फिर उसने ये बोला, अगेन दैट नॉइज फ्रॉम अबव, फिर से वो आवाज आ रही है। आप लोगों को लग रहा होगा कि रैट्स आया है, रहता है घर में, उसने शेयर किया अपना घर, तो रैट्स का ही आवाज होगा। लेकिन आगे बढ़िए, क्या होता है कहानी। I got up, edged up and down the room. मैं उठ करके गया नीचे रूम में। फिर then another lovely thought struck me. फिर एक इंसान आया, आकर के उसे हग कर लिया। हाँ, फिर आई वुड मैरी, उसने सोचा कि उसे शादी भी कर लेनी चाहिए। उसने फिर सोचा कि आई वुड गेट मैरिड टू अ वुमेन डॉक्टर हु हैड प्लेंटी ऑफ मनी। उसने सोचा कि उसे मैं शादी कर लेनी चाहिए एक वैसे इंसान, एक ऐसी वुमेन से जो इंसान ऑलरेडी डॉक्टर है और वो बहुत पैसे कमाती है और मेडिकल प्रैक्टिस कर चुकी है, जिसमें कि बहुत ही अच्छी है। शी हैड टू बी फैट, वो थोड़ी मोटी होनी चाहिए, वो भी बहुत अच्छे रीजन के लिए। If I made some silly mistake and needed to run away, she should not be able to run after me and catch me. मतलब कहने का मतलब है कि एक वैसा गलती कर दी जो एक छोटा बच्चा करता है। हाँ, तो उस गलती पे मतलब वो आगे दौड़ने लगे और वो फैट गर्ल उसे पकड़ ही ना पाए। ये उसका सोचना था। With such thoughts in my mind, I resumed my seat in the chair in front of the table. वो ऐसा सोच करके उसने सोचा कि रिज्यूम किया कि वो बैठा हुआ एक टेबल पे, नहीं चेयर पे, जस्ट beside the table. There were no more sounds from above. उस समय कहीं से भी आवाज नहीं आ रही थी, ना ऊपर से तो बिल्कुल ही नहीं आ रही थी। Suddenly there came a dull thud of, as if a rubber tube had fallen to the ground. Surely nothing to worry about. Okay. तभी अचानक से एक रबर ट्यूब की तरह नीचे गिरा, जो कि एक डल थर्ड की तरह एक आवाज दिया। फिर उसने सोचा कि हमें वरी नहीं होना चाहिए, ठीक है। इवन सो आई थॉट आई वुड टर्न अराउंड एंड टेक अ लुक। मुझे पीछे मुड़ जाना चाहिए, पीछे मुड़ के मुझे देख लेना चाहिए। नो sooner had I turned than a fat snake wheeled over the back of the chair and landed on my shoulder. मतलब वो जब पीछे मुड़ा तब जाके एक फैट, मतलब बहुत ही मोटा सा स्नेक आया उस चेयर के पीछे से, और फिर उसके शोल्डर पे लैंड कर गया, मतलब आ गया वो सीधा। फिर the snakes landing on me and my turning was simultaneously. वो उसके ऊपर लैंड किया, हाँ, फिर वो इधर उधर हटा भी नहीं। I did not jump, I did not tremble, I did not cry out. ना वो जंप किया, ना वो चिल्लाया, ना वो रोया। There was no time. There was no time to do any such thing.
उस समय उसके पास वैसा कुछ समय नहीं था कि वो वैसा कोई काम करे ताकि ये स्नेक भाग जाए. The snake slithered along my shoulder and coiled around my left arm above the elbow. एल्बो के ऊपर से लेफ्ट आर्म के पास आकर के वो पूरा उस जगह को पूरा दाब दिया अपने बॉडी से. The hood was spread out and its head was hardly 3 or 4 inches from my face. मतलब वो स्प्रेड तो हो गया लेकिन उसका जो हेड के पास जो था ना 3 or 4 इंचेस दूर था उसके फेस से. ठीक है. It would not be correct to say merely that I sat there holding my breath. I was turned to stone. वो इतना ठीक नहीं है बोलना. वो इतना उसको पकड़ करके सांस लेना भी इजी नहीं है. पीछे से टर्न हो करके उसके ऊपर स्टोन मारना भी इजी नहीं है. बट माई माइंड वॉज वेरी एक्टिव. उसने बोला कि मेरा माइंड बहुत ही एक्टिव है. द डोर ओपन इनटू डार्कनेस. डोर खुला डार्कनेस में. द रूम वॉज सराउंडेड बाय डार्कनेस. रूम में बहुत ही darkness थी. In the light of the lamp, I sat there like a stone image in the flesh. जब लाइट थी लैंप में तब मैं वहाँ खड़ा मतलब बैठ गया स्टोन के इमेज की तरह. ठीक है. ताकि लगे क्या फ्लैश. I felt that the great presence of the creator of this world and this universe. मैंने सोचा कि जिसने इस दुनिया को बनाया होगा जिसने भी इस यूनिवर्स को बनाया होगा वो तो गॉड ही है. Suppose I said something and he did not like it. मैंने वैसा कुछ बोला होगा जो बात उन्हें सुन के अच्छा नहीं लगा. I tried in my imagination to write in bright letters outside my little hearts the word oh God. There was some pain in my left arm. उस समय मेरे लेफ्ट आर्म में बहुत ही दर्द था. It was as if a thick leaden rod, a rod made of molten fire, was slowly but powerfully crushing my arm. मतलब एक तो वो रॉड की तरह था, बहुत ही पतला सा था. वो कोई मोल्टन फायर का बना हुआ नहीं था. वो मतलब बहुत ही धीरे धीरे आया लेकिन वो पावरफुली क्रश करने लगा उसका आर्म्स. फिर the arm was beginning to be drained of all strength. मतलब मेरा आर्म शुरू करने वाला था कि अब वो खत्म हो जाएगा, ड्रेन हो जाएगा. What could I do? क्या करूं अब? At my slightest movement, the snake would strike me. मेरे slightest movement पे मुझे snake पकड़ सकता है. Death lurked 4 inches away. मतलब वो अगर हिलेगा ना तो उसे स्नेक आएगा आकर के डस लेगा. हाँ, जो कि जस्ट उसके 4 इंच के दूरी पे है. फिर उसे डेथ हो जाएगा. तो सपोज इट स्टक. व्हाट वाज द मेडिसिन आई हैड टू टेक?
अगर वो मुझे पकड़ लेगा तो फिर मैं कौन सा मेडिसिन लूंगा? हाँ, कौन सा है मेडिसिन, क्या लूंगा? देयर वॉज नो मेडिसिन इन द रूम, मेरे रूम में तो कोई मेडिसिन नहीं है। आई वॉज बट पुअर, फुलिश एंड अ स्टूपिड डॉक्टर। मतलब मैं बेवकूफ इंसान हूँ, मैं बहुत ही गरीब हूँ, मैं बहुत ही स्टूपिड पर्सन हूँ, जो कि मतलब स्टूपिड डॉक्टर हूँ। I forgot my danger and smiled feebly at myself. मैं अपना दिक्कतों को भूल गया, लेकिन मैं अपनी स्टुपिडिटी पे हंसने लगा। It seemed as if God appreciated that. वो ये लगता है कि गॉड ने उसे कुछ सिखाया है। The snake turned its head. उसने अपना हेड को चेंज कर लिया। It looked into the mirror. वो मिरर की तरफ हो गया and saw its reflection. वो अपना चेहरा देखने लगा। I do not claim that it was the first snake that had ever looked into a mirror. मतलब मुझे ये नहीं समझ में आ पाया कि वो एक पहला स्नेक है जिसने मिरर को देखा है, but it was certain that the snake was looking into the mirror. लेकिन वो एक वैसा टाइम था जिसमें कि स्नेक मिरर की तरफ रह करके देख रही है। Was it admiring its own beauty? क्या वो अपना ही ब्यूटी को देख रहे हैं? Was it trying to make an important decision about growing a mustache or using eyeshadow and mascara or wearing a 1 million spot on its forehead? मतलब जो चीज वो अपने आप को करना चाह रहा था ना, कि हैंडसम दिखाना, मोछ दिखाना, आई शेडो ये करना, वो वगैरह वगैरह सब, वो सब उसने सोचा कि कहीं ये स्नेक तो नहीं ना सोच रही है वैसा। हाँ, फिर I did not know anything for certain. मुझे नहीं मालूम उस समय what gender was this snake, was it male or female? मतलब उसे नहीं मालूम है कि कौन सा जेंडर का था वो स्नेक। क्या वो लड़का है कि लड़की है? I will never know, for the snake unwound itself from my arm. मुझे कभी नहीं पता चलेगा कि स्नेक unwound itself है मेरे आर्म के पास से, क्योंकि वो तो slowly slithered into my lap हो गया, आ गया तो। From there it crept onto the table and moved towards the mirror. वो गया टेबल पे, टेबल की तरफ होकर के वो मिरर की तरफ आ गया और नजदीक, perhaps it wanted to enjoy its reflection at closer quarter. आप फिगर तो देख ही रहे होंगे अपने फोन में, एकदम वैसे ही क्लोजली उसने सोचा। I was no mere image cut in granite. I was certainly a man of flesh and blood. मैं एक इंसान था जिस तरीके से पूरा फ्लेश और ब्लड की तरह दिख रहा था। Still holding my breath, I got up from the chair. मैं चेयर पर से उठा, फिर उठ करके मैं अपना होल्ड कर रहा था ब्रीथ को। I quietly went out through the door into the veranda. मैं अपने रूम में से निकला और वरांडा के पास आया। From there I leapt into the yard. उधर से मैं यार्ड में गया, फिर दौड़ा आगे। फिर
पीह करके आप देख रहे होगे, पीह। Each of us heaved a sigh of relief. Somebody asked, "Doctor, is your wife very fat?" किसी ने पूछा कि आपकी वाइफ क्या मोटी है? तो डॉक्टर ने बोला, नहीं, God willed otherwise. God कहीं कर दे वैसा. My life companion is a thin, ruddy person with a gift of a sprinter. Someone else asked, Doctor, when you ran, did the snake follow you? जब आप दौड़े, क्या स्नेक आपके पीछे पीछे चला? The doctor replied, I ran and ran till I reached a friend's house. मैं दौड़ा, तब तक दौड़ा जब तक मैं अपने दोस्त के घर नहीं पहुंचा. Immediately I smeared all over myself. मैं फिर सोचा कि मेरे हर तरफ में तो भाई तेल ही है. फिर उसने नहाया. I changed into fresh clothes. उसने मतलब मैंने अपना कपड़ा चेंज किया ताकि एक फ्रेश क्लॉथ हो सके. The next morning at about 8:30, मतलब दूसरा जो मॉर्निंग हुआ उस समय 38, I took my friend and one or two other to my room to move my things from there. मतलब उसने सोचा कि अब मुझे शिफ्ट हो जाना चाहिए वहां से, ठीक है. फिर but we found we had little to carry. मतलब लेकिन हमने क्या फाउंड किया कि हम तो कुछ भी कैरी नहीं कर पाएंगे. हाँ, some thief had removed most of my things. एक thief आया, सब कुछ आके चोरी करके चला गया. The room had been cleaned out. रूम बहुत ही अच्छा दिख रहा था, क्लीन था, बट नॉट रियली, लेकिन सच्ची में नहीं. The thief had left behind one thing, a final insult. thief ने एक चीज छोड़ दी जिसकी वजह से उसका फाइनली इंसल्ट हो गया. What was that? I asked. उसने पूछा कि वो क्या है. The doctor said कि my waist, the dirty one. मेरा वेस्ट है जो कि बहुत ही गंदा है. The fellow had such a sense of cleanness. The rascal could have taken it and used it after washing it with soap and water. किसी ने आकर के धोया तक भी नहीं, हाँ, वॉश भी नहीं किया. इससे आप सूप वाटर ही अब साफ हो सकता है. Did you see the snake the next day, doctor? क्या आपने देखा दूसरे दिन स्नेक को? The doctor laughed. I had never seen it once. It was a snake which was taken with its own beauty. वो एक मतलब उसने बोला कि मैंने उसके बाद कभी भी नहीं देखा, लेकिन वो जो मतलब स्नेक है वो मतलब अपना ही ब्यूटी को देख रहा था. समझ में आया? इसलिए हमें ना ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि हम ज्यादा हैंडसम बन जाए, ये बन जाए, वो बन जाए, शादी कर लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे. ये सब नहीं करना चाहिए भाई. बस सोचो ज्यादा ओवर स्मार्टनेस का. ओवर स्मार्टनेस इज वेरी बैड. स्मार्टनेस इज गुड. तो वो ओवर स्मार्टनेस कर रहा था, ठीक है, जिसकी वजह से आईएएस ने उसका हाँ
लेफ्ट आर्म में दिक्कतें ला दिया, फिर उसके बाद थीफ आया, सब कुछ चोरी करके चला गया। यही है मॉडल इसका।